तुम्हारी यादें हैं जो गम की झोली में समेटे रखता हूँ। तुम्हारी यादें हैं जो गम की झोली में समेटे रखता हूँ। तुमने जो दिया है समझूंगा वही नजराना था। और वक्त बहुत मुख्तसर है तो मैं ज़्यादा वक्त ना लेते हुए बस मैं यहाँ से शुरू करूँगा कि मैं वैसे हमारी तालीम उर्दू से ही होती है और अभी मैं जहाँ स्टडी कर रहा हूँ शायरी की दुनिया में, तो अब मेरा जो है वो मेरे शहर से ही आप समझ जाएंगे। तो शुरू करता हूँ। आज बात करेंगे उस शय पे जिसे पूरी दुनिया हम और आप ताजमहल मोहब्बत की निशानी के नाम से जानते हैं। तो इस पे हमारे न जाने हमारे मुल्क के अदर्स मुल्क के बड़े बड़े शोरा गुजरे और अपनी अपनी मुख्तलफ शायरी भी की है ताजमहल के ऊपर। तो इसमें मैंने भी कुछ लिखा है। तो मैं शुरू करूँगा यहाँ से कि शकील साहब ने कहा था कि एक शहंशाह ने बनवाकर हंसी ताजमहल, एक शहंशाह ने बनवाकर हंसी ताजमहल, सारी दुनिया को मोहब्बत की निशानी दी है। वही ताजमहल जिसे देखकर शाहिद लुधियानवी कहते हैं कि एक शहंशाह ने दौलत का सहारा लेकर, एक शहंशाह ने दौलत का सहारा लेकर हम गरीबों की मोहब्बत का उड़ाया है मजाक, हम गरीबों की मोहब्बत का उड़ाया है मजाक। वही ताजमहल जिसे देखकर कैफ भोपालवी ने कहा कि ताजमहल में कमी थी, मैंने तेरी तस्वीर लगा दी। ताजमहल में एक कमी थी, मैंने तेरी तस्वीर लगा दी। वही ताजमहल जिसे देखकर कभी सागर आजमी ने कहा था कि लफ्ज में दिल का दर्द समो दो, शीश महल बन जाएगा, पत्थर को अगर आंसू दे दो ताजमहल बन जाएगा। और वही ताजमहल जिसे देख करके डॉक्टर राहत इंदौरी साहब ने कभी कहा था कि मैंने शाहों की मोहब्बत का भरम तोड़ दिया, मैंने शाहों की मोहब्बत का भरम तोड़ दिया। मेरे कमरे में भी एक हंसी ताजमहल रखा है, मेरे कमरे में भी एक हंसी ताजमहल रखा है। और वही ताजमहल जिसे देखकर ये सुहेल कहता है कि ये महबूब से वफा थी या मोहब्बत की कीमत बताई है, ये महबूब से वफा थी या मोहब्बत की कीमत बताई है। यादों का जो आशिया बना था उसे ताजमहल कर दिया, यादों का जो आशिया बना था उसे ताजमहल कर दिया। एक शायर बहुत ही हमारे ज़माने के तो नहीं लेकिन इस खित्ते के मैं जितने भी शायर हैं, अगर आज़ादी के बाद से किसी को मिर्ज़ा गालिब का लक़ब दिया गया तो वो है अहमद फराज साहब। बड़ी उम्दा शायरी आपने सुना होगा बिल्कुल भी। तो उन्होंने एक गज़ल के कुछ अशार लिखे थे, फिर मैंने भी उस पर अपनी थोड़े से नज़म किए थे और सारे मैं तो पहले अपने सारे दीवान उनके कदमों में रखता हूँ, मेरी कहाँ हैसियत कि मैं उनके सामने कुछ लिखूँ। तो उन्होंने एक शेर कहा था कि सुना है कि मैं एक बार सुना है लोग उसे आंखें भर के देखते हैं, सुना है लोग उसे आंखें भर के देखते हैं तो कुछ दिन उसके शहर में ठहर के देखते हैं। और सुना है जब वो बात करे, सुना है कि जब बोले तो बातों से फूल झरते हैं, सुना है जब बोले तो बातों से फूल झरते हैं तो फिर कुछ बात करके देखते हैं। तो फिर मैंने इस पे कुछ अपने अशार भी लिखे कि उसने कहा था कि जब भी याद आऊं, उसने कहा था कि जब भी याद आऊं तो तन्हाई में चांद को देखना, उसने कहा था जब भी याद आऊं तो तन्हाई में चांद को देखना। अगर ये सच है तो फिर चांद को बुलाकर देखते हैं, अगर ये सच है तो चांद को बुलाकर देखते हैं। और उसने एक शेर इसमें ये भी है कि सुना है अब भी वो आती है वहां जहां हम मिला करते थे, सुना है कि अब भी वो आती है वहां जहां हम मिला करते थे। अगर ये सच है तो फिर वहां जाकर देखते हैं, अगर ये सच है तो फिर वहां जाकर देखते हैं। और इससे अशार के मैं आखिरी शेर पढ़ता हूँ, इंशाल्लाह रुखसत करूंगा कि सुना है कि मिट जाती है हस्ती किसी मुकाम को पाने में। कैफी भाई बिलखुसूस तवज्जो चाहूंगा कि सुना है कि मिट जाती है हस्ती किसी मुकाम को पाने में। अगर ये सच है तो जमी की खाक हवा में उड़ाकर देखते हैं, जमी की खाक हवा में उड़ाकर देखते हैं। बिल्कुल, अगर आपकी इजाज़त हो तो मैं गज़ल के कुछ अशार पढ़ के यहाँ से रुखसत करूँगा कि तवज्जो चाहूँगा कि यूं ही नहीं वो शख्स उसका दीवाना था, यूं ही नहीं
वो शख्स उसका दीवाना था, मुसलसल उसकी गली में आना जाना था, मुसलसल उसकी गली में आना जाना था। और ये जो शबे हिज्र है दोहरी अजियत है कैफी भाई, ये जो शबे हिज्र है दोहरी अजियत है। तेरे साथ जो गुजरा वही दौर वही जमाना था, तेरे साथ जो गुजरा वही दौर वही जमाना था। और जब जलाई किसी ने चराग उल्फत तो ख्याल हुआ, जब जलाई किसी ने चराग उल्फत तो ख्याल हुआ। कोई शम्मा था जिसका मैं परवाना था, कोई शम्मा था जिसका मैं परवाना था। और तेरे शहर जाकर ये मैंने क्या देखा आनंद भाई, कि तेरे शहर जाकर ये मैंने क्या देखा, जहां मैं और तुम थे अब वहां मैं खाना था, जहां मैं और तुम थे अब वहां मैं खाना था। और तुम्हारी यादें हैं जो गम की झोली में समेटे रखता हूं, तुम्हारी यादें हैं जो गम की झोली में समेटे रखता हूं। तुमने जो दिया है समझूंगा वही नजराना था।